आपकी जान बचा सकती है। तो क्या आप मानोगे? 1 सेकंड में 160 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड से आपके नाक से हवा निकलती है, लेकिन क्यों? जब धूल या पोलन या वायरस आपकी नाक में घुसते हैं तो तुरंत आपका दिमाग इजेक्ट छींक के साथ उसको बाहर निकाल देता है। अगर छींक रोज रोज आती है तो हो सकता है एलर्जी हो, लेकिन इससे बचने के लिए हाथों को रोजाना हैंड वॉश करें और मास्क पहने और घर में सफाई रखें। तो अगली बार छींका तो समझ लेना आपकी बॉडी ने सिक्योरिटी मोड ऑन कर दिया, और ऐसे ही फैक्ट के लिए सब्सक्राइब कर लो तुम्हारे भाई को।